भड़ी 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 रहा भड़ी साहो रे बाहुबली। YouTube दुकान में आपका स्वागत है। अभी यहाँ पर देख रहे हैं ये गूगल फॉर्म है, इसे आप क्लिक करोगे तो हमारे YouTube दुकान की बुक योर डेली नीड्स, बुक योर डेली किराना, इस पेज पर आप जाओगे। कल सुबह आपके घर में आपके जिस किसी चीज की जरूरत हो, किसी भी चीज की जरूरत हो, सुबह आप उठने के बाद आपके घर में चीनी, चाय पाउडर, दूध, टमाटर, प्याज, शैम्पू, साबुन, आपको किसी भी चीज की जरूरत हो, उस चीज को कल सुबह 8 बजे आपके घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स की होगी। कल सुबह 8 बजे हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स आपकी जो भी डिमांड है, कल सुबह आपको जो भी चीज की जरूरत है, वो चीज आपके घर तक लेकर आएंगे और आपको उस चीज की सिर्फ प्रिंटेड वैल्यू, उस चीज की जो वैल्यू मार्केट में है, वो प्रिंटेड वैल्यू आपको पे करना है। कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज, डिलीवरी चार्ज या कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज आपको देना नहीं है। जब हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स आपकी जो डिमांड्स है, आपकी जो जरूरतें हैं, कल की जो आपके घर में जो जरूरतें हैं, जो सामान है, वो जब लेकर आएंगे, आप उसे आप चेक कर सकते हो, सही है, अच्छा है, उसमें कुछ फॉल्ट्स है। अगर आपको किसी भी चीज में कोई फॉल्ट दिखता है तो वो चीज आप रिटर्न कर सकते हो, उससे आपको आप एक्सेप्ट नहीं करना है, उसके कोई भी पैसे आपको नहीं देने हैं। और आप हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स आपको जो चीज देंगे उसके बाद आपको डिलीवरी चार्ज भी, आपको कोई भी डिलीवरी चार्ज नहीं देना है। और इस तरह से आपके जो डेली नीड्स है आपको कंटिन्यूअसली मिलती जाएंगी। आपको डेली आपके घर में जो भी चीज कल लगने वाली है, आप आज डिमांड कर सकते हो और वो चीज कल आपके घर में हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स लेके आएंगे। इस वजह से आपके घर में आपको कोई भी चीज जमा करके रखने की जरूरत नहीं पड़ती। आप महीने 2 महीने का सामान घर में जमा करते हो, लेकिन हमारी सर्विस की वजह से आपको आपके घर में कोई भी सामान, कोई भी किराना माल जमा करके रखने की जरूरत नहीं पड़ती। इसलिए आपके घर में बहुत सा स्पेस होगा, फ्री स्पेस होगा, आप एंजॉय कर सकते हो। उसी के साथ आपके जो डेली नीड्स है उसे खरीदने के लिए आपको बाजार में जाना पड़ता है, गाड़ी में पेट्रोल डालना पड़ता है, फिर पेट्रोल डालकर दुकानें दुकानें हर जगह घूमकर आपके जो डेली नीड्स है वो आपको खरीदने पड़ते हैं। इस वजह से आपका टाइम भी जाता है, आपका एक्स्ट्रा पैसे भी खर्च हो जाते हैं। लेकिन हमारे YouTube दुकान की सहायता से आपके जो हर रोज के डेली नीड्स है आपको हर रोज आपके घर तक मिलेंगे। आपका समय बचेगा, आपका पेट्रोल बचेगा, आपके पैसे बचेंगे और आपको जो डिमांड्स है वो कंटिन्यूअसली आपको मिलते रहेंगे। सिर्फ अभी ये जो यहाँ पर लिंक है, गूगल फॉर्म की लिंक है, उसे क्लिक करना है, उस लिंक पर जाओगे, वहां पर आपके जो कल की नीड्स है, कल की जो जरूरत है वो आपको डिटेल लिखना है, कितना जरूरी है वो लिखना है और पोस्ट कर देना है। आपकी जो डेली नीड्स की चीजें हैं आपके घर तक हमारे कस्टमर केयर ऑफिसर्स लेकर आएंगे। उसे आपको चेक करना है और चेक करके उसकी जो मार्केट वैल्यू है, प्रिंटेड प्राइस है, वो उनके देना है। एक्स्ट्रा 1 भी रुपया आपको देने की जरूरत नहीं है। इस तरह से हमारी सुविधा का लाभ उठाइए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। कंटिन्यूअसली आप लाइफ एंजॉय कीजिए।